रीवा जिले के सिरमौर क्षेत्र में मौसम ने अचानक करवट ले ली। कई इलाकों में तेज आंधी के साथ जोरदार बारिश हुई, जिससे लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली। वहीं कुछ क्षेत्रों में तेज हवाएं तो चली, लेकिन बारिश की एक बूंद तक नहीं गिरी। आंधी और बारिश के चलते कई जगह पेड़ों की शाखाएं टूटकर सड़कों पर गिर गई, जबकि किसानों और आम लोगों ने मौसम के इस बदले मिजाज का स्वागत किया। मौसम विभाग ने भी प्रदेश के कई हिस्सों में प्री मानसून गतिविधियों के तहत तेज हवा और बारिश की संभावना जताई है। सिरमौर क्षेत्र में मौसम का यह असमान असर चर्चा का विषय बना हुआ है। एक तरफ कई झमाझम बारिश से सड़कें तरबतर हो गई, तो दूसरी तरफ कुछ गांवों में लोग बारिश का इंतजार ही करते रह गए। फिलहाल मौसम का यह बदला हुआ मिजाज आने वाले दिनों में भी जारी रहने की संभावना है, जिससे तापमान में गिरावट और लोगों को गर्मी से राहत मिलने के आसार हैं।